गाइस जब आयरन मैन फर्स्ट मूवी में आयरन मैन ने मार्क 1 सूट को बनाया था तो उस सूट को पावर अप होने में थोड़ा समय लग रहा था एंड उस बीच सभी टेररिस्ट अलर्ट हो जाते हैं एंड सभी टेररिस्ट के अलर्ट होते ही डॉक्टर उनके पीछे गन लेकर भागता है और हवा में गोलियां फायर करते हुए भागता है। बट क्या तुमने कभी सोचा है कि ऐसा उसने क्यों किया था? फर्स्ट ऑफ ऑल रीजन तो ये था कि ताकि मार्क 1 सूट को पावर अप होने के लिए थोड़ा समय मिल जाए, बट इसके बावजूद भी डॉक्टर गोलियां हवा में फायर करते हुए भागता है, टेररिस्ट को नहीं मारता है। अब वो ऐसा वो इसलिए करता है क्योंकि डॉक्टर लोग डॉक्टर बनने से पहले ये शपथ लेते हैं कि किसी को भी हार्म नहीं पहुंचाएंगे एंड ऐसा डॉक्टर स्ट्रेंज ने अपनी मूवी में भी कहा था। एंड ऐसा केवल मूवी में ही नहीं होता बल्कि रियल लाइफ में भी एग्जिस्ट करता है कि जब भी कोई डॉक्टर बनता है तो वह शपथ लेता है कि वह किसी को भी हार्म नहीं पहुंचाएगा। मैं जब डॉक्टर बना मैंने किसी को चोट नहीं पहुंचाने की कसम खाई।